मेल्टेड चॉकलेट बार सिलिकॉन मोल्ड से आप यूज़ कर सकते हैं चॉकलेट्स के लिए, चॉकलेट मेल्ट शेप में बनाने के लिए। आप इसकी क्वालिटी देख सकते हैं, बहुत ही बेहतर क्वालिटी है। और अगर हम बात करें इसकी साइज़ की, तो इसकी जो लेंथ है वो है 19.5 सेंटीमीटर और इसकी जो विड्थ है वो है 10.3 सेंटीमीटर। और इस कैविटी की जो साइज़ है, इसकी जो लेंथ है वो है 14.4 सेंटीमीटर और इसकी जो विड्थ है वो है 7.3 सेंटीमीटर। थैंक यू।